हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू इंडियन मॉम्स मैजिक। विंटर सीजन स्टार्ट हो गया है और जब सर्दियां आती हैं ना, तो हमारा सबसे बड़ा कंसर्न क्या होता है कि अब बच्चों की तबीयत का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। कभी भी सर्दी, खांसी, जुकाम, और सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम तब होती है जब बच्चों की नोज़ ब्लॉक हो जाती है या फिर ये जो छाती में खर खर की आवाज़ कई बार आती है, कफ हो जाता है बच्चों को। तो ये सबसे ज़्यादा परेशानी वाला होता है और जब बच्चे सो नहीं पाते हैं ना रात को, तो हम पूरी रात कितने टेंशन में रहते हैं। तो उसका एक सोल्यूशन मैं लेके आई हूँ और मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी है ये। मैं इस प्रोडक्ट को बहुत टाइम से यूज़ कर रही हूँ। ये है विक्स की बेबी रब। बहुत ही मेरे लिए यूज़फुल रही है, बहुत ही ज़्यादा रिलीफ रहा मुझे। जब भी ऋत्विक को खांसी, सर्दी या फिर कफ हो जाता है या कंजेशन हो जाता है, यहाँ छाती में थोड़ा आवाज़ खर खर की आती है सोते समय, तो मैं यही यूज़ करती हूँ और उससे बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलता है। इससे 25 ml की ये शीशी 100 रुपीज़ की है ओनली। एंड ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है और इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो बच्चे को हार्म करेगा। इसके अंदर है एलोवेरा, कोकोनट ऑयल एंड फ्रेग्रेंस है लेवेंडर और रोजमेरी की, बस इसके अंदर और कुछ भी नहीं है जो कि बच्चों को नुकसान करे। तो ये बहुत ही अच्छी है और इसकी 2 इयर्स की वारंटी है। आप आराम से 2 साल में यूज़ कर सकते हो। और इस पर लिखा हुआ है वैसे तो कि 3 मंथ से एबव के बच्चों को आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, बट मैं कहूँगी कि आप 6 महीने के बाद के बच्चों को इसे लगाएं। 6 महीने से पहले आप इसे ना लगाएं, क्योंकि अगर मैं अपने एक्सपीरियंस की बात करूँ तो मैंने इसे कम से कम 8 महीने के बाद यूज़ करना शुरू किया था, उससे पहले नहीं किया था। बट फिर भी आप 6 महीने के बाद कर सकते हो। उससे पहले मैं नहीं सजेस्ट करूंगी कि आप कुछ भी बच्चों को इस तरह का लगाएं। और इसे यूज़ कैसे करना है, इसे आपको सिर्फ बच्चे की नेक पे लगाना है, छाती पे लगाना है, कमर पे लगाना है और बच्चों का जो तलवे होते हैं पैरों के, उस पे लगा के हल्का सा और सॉक्स पहना देनी है। तो बट आप ट्राई करिए कि हमेशा जब भी इसे आप अप्लाई करें तो बच्चा सोने वाला हो उसके पहले अप्लाई करिए। लेकिन बच्चा अगर लगाने के बाद जब घूमता रहेगा तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो जब बच्चा सोने वाला हो तब आप इसे अप्लाई करेंगे तो वो चैन की नींद सोएगा, बहुत ही आराम नींद आएगी उसको और बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स भी मिलेगा इसे लगाने से। तो आप इस तरह से इसे अप्लाई कर लीजिए। बट ध्यान रखिए कि आपको, अगर आप नोज़ पे लगा रहे हैं तो सिर्फ यहाँ हल्का सा आपको लगाना है और ये नॉस्ट्रल्स में आपको बिल्कुल नहीं लगाना। लिप्स के ऊपर वाला जो पोर्शन होता है यहाँ भी आपको बिल्कुल अप्लाई नहीं करना है, सिर्फ नेक पे, चेस्ट पे, बैक पे और आपको पैरों के तलवे पे इसे लगाना है बस। और अगर इसकी फ्रेग्रेंस की बात करें तो इसकी फ्रेग्रेंस जो है वो बिल्कुल वैसी विक्स की है जो हम बड़ों की आती है। विक्स जो हम लोग लगाते हैं, बिल्कुल वैसी फ्रेग्रेंस है, बट उसकी बहुत स्ट्रांग होती है। और ये बच्चों के लिए है तो इसकी बहुत ही लाइट सी फ्रेग्रेंस है, तो बिल्कुल लाइट सी है, कोई बच्चों को प्रॉब्लम नहीं करेगी। और मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं इसे बहुत पहले से यूज़ कर रही हूँ। तो ये वाली तो मैंने अभी नई ली है शीशी, ये वाली है मेरी बेबी रब जो मैंने पहले ली थी। एंड यस यू कैन सी ये पूरी खाली हो चुकी है। ये मैं 2 साल से यूज़ कर रही हूँ, जब 8 मंथ्स का था या 1 ईयर का था शायद, तब से मैं यूज़ कर रही हूँ इसको। और अब ये पूरी खाली हो चुकी है, वो 3 साल का हो गया है। तो मैं थोड़ी थोड़ी जब भी मुझे लगता है विंटर्स में कि कभी उसको कंजेशन हो रहा है या नोज़ ब्लॉक हो रही है, हल्की हल्की लगा देती हूँ, नोज़ ओपन हो जाती है और वो आराम से सोता है। तबीयत बच्चे की खराब है या नहीं है, बट मैं सजेस्ट करूंगी कि आप इसे लेके रख लीजिए, क्योंकि अगर रात में कभी भी किसी भी दिन आपको लगता है, क्योंकि मौसम सर्दियों का है, कुछ भी कभी भी बच्चों को होने लग जाता है, तो इसीलिए अगर आप इसे लेके रखेंगे, कभी आपको रात को लगेगा कि अरे आज थोड़ी तबीयत खराब लग रही है, नोज़ ब्लॉक लग रही है, तो आप इसे फटाफट से अप्लाई कर सकते हैं और बच्चा आराम से सोएगा। तो आई होप आपके लिए ये वीडियो यूजफुल रहा होगा, और अगर रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब का, उसको प्रेस करेंगे तो चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।